साथियों, आरआरबी, एनटीपीसी, आरपीएफ, कांस्टेबल इत्यादि की तैयारी करने वाले सभी अभ्यर्थियों के लिए खुशखबरी है कि आरपीएफ कांस्टेबल की एग्जाम डेट, आरआरबी एनटीपीसी अंडर ग्रेजुएट और ग्रेजुएट लेवल की एग्जाम डेट आउट हो चुकी है। आरपीएफ कांस्टेबल ये 8 जनवरी से शुरू हो रहा है, मार्च तक जाएगा। फरवरी में कोई एग्जाम नहीं है, 6 दिन लगभग जनवरी, उसके बाद में मार्च में। जो एनटीपीसी ग्रेजुएट है वो अप्रैल में, और जो एनटीपीसी अंडर ग्रेजुएट है मतलब 12th लेवल वाला, वो मई जून 2025 में। तो आप सभी लोग अपनी प्लानिंग उसी तरीके से बनाइए। कांस्टेबल के लिए कम समय है, एनटीपीसी के लिए भी समय है, तो उसी हिसाब से अपनी प्लानिंग बनाकर आप सभी लोग मेहनत कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।